मैं अलेक्जेंड्रा वाटर फॉल्स पर आया हूँ। यहाँ पे तो बहुत गाड़ियाँ आ रही हैं। यहाँ पे तो मतलब कि काफ़ी बड़ी पार्किंग है। यहाँ पे गाड़ियों की बहुत बड़ी पार्किंग। देखो ये बहुत प्यारे प्यारे ट्री हैं, दूर तक ऐसे ही है। तो देखता हूँ कहाँ से है, तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, मेरे साथ रहना, तो देखना वीडियो को एंड तक। और जो है लोग जा रहे बांदरों की तरह, कर रहे हैं बंदरों की तरह। वो आजकल चल रहा है ना एक ट्रेंड, पता नहीं कैसे बोलते हैं, तो वो बंदर भी साथ में बोलते हैं। तो लोग ऐसे देखो कर रहे हैं, लोग उधर से आ रहे हैं। तो मैं देखता हूँ कैसे जाना है। वहाँ भी जाने का रास्ता है, लेकिन मुझे लगता है यहाँ पे बंदर भी हैं, तो देखना पड़ेगा, मोबाइल को बचाना पड़ेगा फिर तो। ये देखो यहाँ बहुत बड़ी पार्किंग है। चलो मैं पार्किंग में दिखाता हूँ। यहाँ से वहाँ से जाने का रास्ता लग रहा है, क्योंकि सब लोग वहीं से आ रहे हैं। तो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। बहुत है, मैंने इतना कभी किसी जगह पर नहीं देखा, मतलब कि किसी वाटरफॉल पर ऐसा नहीं देखा है। ऐसे पार्किंग नहीं मैंने कभी भी देखी किसी भी वाटर जो फॉल्स है ना, वाटरफॉल्स कहीं है इतनी पार्किंग नहीं देखी। देखो काफ़ी बड़ी पार्किंग है, दूर तक है वहाँ तक। तो सब लोग इधर जा रहे हैं, तो मैं जाके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ पे लिखा है क्या क्या नहीं करना है। यहाँ हाइकिंग का भी लिखा है, पिकनिक, एजुकेशनल स्टे। चलो मैं चलता हूँ जल्दी जल्दी। देखो बहुत सारे लोग अंदर बैठ के खा पी रहे हैं यहाँ पे। देखते हैं लोग कहाँ जाते हैं, तो मैं भी आऊँगा। मुझे लगता है व्यू पॉइंट होगा, नीचे तो नहीं जा सकते। लेकिन ये जो है वो गौबासा में है, गौबासा। उसके आसपास जो है ना एक, यहाँ पे महाशिवरात्रि के लिए लोग इकट्ठे होते हैं, उसके पास है। यहाँ पर लोग बांदरों की तरह बन रहे थे, बंदरों की तरह। कहाँ से लोग जा रहे हैं कुछ लिखा नहीं। ये कुछ और है, ये ट्रेल के लिए लिखा है ना कुछ। हाँ नीचे जाने का रास्ता यहाँ से है। हाँ यहाँ है। हाँ यहाँ से नीचे जाने का रास्ता देखो, वहाँ है नीचे जाने का रास्ता। पता नहीं जाने का होगा तो मैं जाके देखता हूँ, मतलब यहाँ से उतर जाऊँगा। हाँ यहाँ पे जा रहे हैं, नीचे लोग फोटो वगैरह ले रहे हैं। देखो वहाँ से पानी गिर रहा है। तो पिछली बार मैंने सुना है वहाँ पे एक बार हुआ था ऐसा, कोई गिरा भी था यहाँ पे। देखो हाँ इस एरिया में है, मुझे लगता है व्यू पॉइंट है, ऊपर से लोग जा देखते हैं। यहाँ पे क्या है ऐसा? हाँ इस साइड से कुछ नज़र नहीं आ रहा है, बहुत गहरा है।
मैंने आज पास से इसलिए शुरू किया क्योंकि हम गाड़ी में हैं, कार में, तो मैंने पीछे से शुरू नहीं किया है। देखो लोग वहाँ से व्यू पॉइंट देख रहे हैं, लेकिन मैं आप लोगों को पूरा दिखाऊंगा। देखो ऊपर जाकर भी लोग देख रहे हैं यहाँ से। हाँ, वहाँ से है एक वाटरफॉल, एक तो वहाँ पर है लेकिन बड़ा है ये और है लेकिन और भी होगा। tak mau bodaj din față. यही नहीं है, यहाँ से ऊपर जाकर देखता हूँ मैं। नहीं आएगा, पूरा नहीं है। अरे मस्त आ रहा है भाई। पानी इतना क्यों कम आ रहा है? ये तो क्या नज़र आ रहा है यहाँ से? कौन सा जगह नज़र आ रहा है? तो मैं चलता हूँ वापस। देखो बहुत लोग हैं यहाँ पर पहले भी। इतना वही अच्छा, मतलब कि यहाँ से व्यू है, लेकिन ये लिखा है ठीक से तो ये तो यहाँ पे सिर्फ देखते हैं वहाँ जाके। हाँ देखो उसका व्यू पॉइंट है, यहाँ पे लिखा है ना। वहाँ पर व्यू पॉइंट है। आज संडे भी है ना ऊपर से, तो लोग काफ़ी हैं। संडे की वजह से छुट्टी चल रही है ना। यहाँ पे तो मुझे लगता है रिवर ही जा रहा है। तो और भी दिखाता हूँ, देखता हूँ यहाँ पर क्या है। तो यहाँ पर तो रिवर ही आ रहा है, मतलब कि यहाँ पे और कुछ नहीं। यहाँ भी फ़ोटो, मतलब फ़ोटो वगैरह ही लेने के लिए जगह। वहाँ से आप अगर आप अंदर जाना है तो वहाँ से जा सकते हैं। देखो लोग जा रहे हैं। देखो वहाँ भी वाटरफॉल है, मतलब कि पानी नीचे आ रहा है। देखो यहाँ पर लोग फ़ोटो वगैरह इसलिए ले रहे हैं। बहुत प्यारी जगह है, मतलब कि बहुत ही प्यारी जगह है। चलो एक बार मैं भी फिर वहाँ पे अभी रुकता हूँ। वीडियो तो आप लोगों को दिखा दिया है, मैं अभी वहाँ पे रुकता हूँ। मैं वहाँ पे फिर थोड़ा रुकता हूँ, तो मैं भी थोड़ा एंजॉय करता हूँ, फिर चलता हूँ, क्योंकि अभी अभी आया हूँ।
तो जल्दी जल्दी क्या भागना है, हम अभी अभी आए तो थोड़ी देर रुकेंगे यहाँ पे। देखो कितने लोग हैं यहाँ पर, सिर्फ व्यू है यहाँ से। एक बार मैंने सुना, बहुत देर पहले की न्यूज़ सुना था, गिर गया था लड़का यहाँ से। Luca, dit zult hey, het afbeschermen. Zo. ये वाटरफॉल बस यही है, मुझे लगता है इसका वो पानी कम हो गया है इसलिए। कोई और होना चाहिए, मैंने देखा बहुत पानी तो गिरता है उसका, लेकिन यहाँ मैंने देखा हाँ यही है, लेकिन वो आजकल हम आए हैं तो पानी कम हो गया है। ये देखिए, चलो थोड़ा ऊपर जाके मैं दिखाता हूँ फिर मैं बंद करूँगा ऊपर ही। अगर आना है तो यहाँ पे फैमिली के साथ बहुत सारे लोग आ रहे हैं। हाँ यहाँ पर है वाटरफॉल, यहाँ भी गिर रहा है। हाँ यहाँ पर है, मैंने अभी देखा। हाँ बस यही काम, बस ये है और वो दूर है, बस ये दो जगह है, एक ये वाला और हाँ इसी को ही ब्लैक रिवर होज भी बोलते हैं, होज, ब्लैक रिवर होज। तो यहाँ पे अलेक्जेंड्रा वाटरफॉल भी यही है, यहाँ पे व्यू है उसका। तो नीचे हाइकिंग वगैरह जो करते हैं वही जाते हैं, और मैं तो नहीं जा सकता हूँ। तो चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी होगी। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर है एक वाटरफॉल जो मैं, एक यहाँ पर भी गिर रहा है पानी यहाँ पर। यहाँ पर भी है, यहाँ पर पानी गिर रहा है बस। पास ही देख लो। तो चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक वो है बेचारा छोटा सा, अभी पानी आजकल इतना नहीं है क्योंकि बारिशें नहीं हो रही ना, बस साइक्लोन आने वाले हैं, तो बहुत सारी बारिशें शुरू होने वाली हैं, तो फिर ये फुल चलेंगे। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में। इसको ब्लैक रिवर ऑलरेडी आप लोगों को दिखाया, होज बोलते हैं, पता नहीं ऐसा कुछ बोलते हैं, ब्लैक रिवर होज पार्क भी बोलते हैं, नेशनल पार्क। तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को दिखाया, वो भी बोलते हैं। तो अलेक्जेंड्रा व्यू है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।